मौसम बदला, प्रदूषण बढ़ा और मेट्रो सिटीज की जहरीली हो गई हवा जो लंग्स को करती है इरिटेट। तब आपको चाहिए कुछ ऐसा जो नेचुरली करे प्रोटेक्ट। पोल्यूशन से होने वाली हर तरह की खांसी को रूट आउट करने के लिए पेश है हाओमा कफ निवारक SF सिरप पैक ऑफ 2। तुलसी, अदरक और शहद की शक्ति से भरपूर ये शुगर फ्री फॉर्मूला आपके गले को देता है इंस्टेंट रिलीफ और सेफ्टी। अब जहरीली हवा से नो कॉम्प्रोमाइज, स्वस्थ सांसें, स्वस्थ मन।